नमस्ते, वेलकम टू माय चैनल लक्ष्मी ब्यूटी एंड हेल्थ टिप्स। और आज हम बात करेंगे सर्दी खांसी जुकाम की। क्या आपके गले में अक्सर खिचखिच होती रहती है? क्या आपका नाक बंद रहता है रात को? पूरी रात आप ढंग से सो नहीं पाते? क्या आपकी छाती में बलगम जमा है और बलगम निकल रहा नहीं है? क्या आपके गले में खराश हो गई है? यहाँ पे टॉन्सिल्स बढ़ गए हैं? तो जी हाँ, इलाज है। और वो इलाज क्या है मैं आपको बताऊंगी। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक बहुत ही अच्छी आयुर्वेदिक कफ सिरप। जी हाँ, इसका नाम है डॉक्टर जिनेजा कफ राहत आयुर्वेदिक कफ सिरप। ये बना है नेचुरल इंग्रेडिएंट्स से, सारे नेचुरल मसाले जो हमारे किचन में ही यूज होते हैं और जो सारे बने हैं प्लांट एक्सट्रैक्ट से, यानी नॉर्मल आयुर्वेदिक प्लांट से। तो ये क्या है वो चीजें, वो मैं आपको बता देती हूँ। इसके पीछे आप ध्यान से देखिए, इसमें लिखा है यष्टि, मधु, तुलसी, कंठकारी, बनपसा, वासा, पीपली, कुलांजन, तुलसी, सपत्रा, सुंठी, शटी, सट, पुदीना, शहद, चीनी। ये सारे नाम आपने सुने ही हैं फ्रेंड्स कि ये हैं सारे नेचुरल प्लांट एक्सट्रैक्ट्स, प्लांट से बने ये नेचुरल इंग्रेडिएंट्स है। तो ये बिल्कुल ही नेचुरल तरीके से और सेफ और इजीली हेल्दी वे से आपको राहत दिलाएगा कफ से। फ्रेंड्स, अगर कफ से हेल्दी तरीके और सेफ तरीके से आप अपने कफ को खत्म करना चाहते हैं, यानी आजकल के आपको पता ही है फ्रेंड्स कि कफ सिरप में क्या मिला होता है, कैफीन होती है, नींद आ जाती है। और कई बार बच्चों को स्कूल भेजो, बच्चों को कफ सिरप है, जुकाम है, खांसी है, कफ सिरप से नींद आ रही है, वो स्कूल में सो रहे हैं या कहीं पे भी गिर पड़ सकते हैं फ्रेंड्स। तो अच्छा है ना कि जो चीज़ नेचुरल होगी वो जल्दी जड़ से खत्म करेगी, छाती का बलगम जड़ से निकालेगी, नाक को भी खोल देगी। तो क्यों ना हम अपनाएं ये नेचुरल कफ सिरप। ये पीने में भी यमी है, टेस्ट इसका मीठा है और इसका टेस्ट है हनी और तुलसी से बना। इसमें जो मेन इंग्रेडिएंट है वो है हनी, शहद, जो मीठा होता है। और कहते हैं ना छोटे बच्चों को शहद चटाओ, क्योंकि शहद की तासीर गर्म होती है और तुलसी की तासीर भी गर्म होती है। ये बलगम को भी पिघलाती है जड़ से और गले से, और साथ ही साथ आपकी नाक को भी खोल देगी। खिचखिच हो गले में, ड्राई कफ हो तो वो भी खत्म। तो जी हाँ, अगर आपको ये मेरा कफ सिरप पसंद आया तो इसे लेना कैसे ये भी मैं आपको बता दूं। इसके पीछे ही लिखा है फ्रेंड्स कि इसे लेना कैसे। अगर बच्चे हो, बूढ़े हो या जवान हो, हर तरह के व्यक्ति इसे ले सकता है। कैसे? अगर 6 साल से कम बच्चे हो तो उन्हें कितना लेना है, ये इसके ऊपर लिखा है। अप टू 6 ईयर्स यानी 6 साल तक के बच्चों को लेना है हाफ चम्मच, हाफ टी स्पून यानी 2.5 ml, और दिन में 3 बार, 3 टाइम्स अ डे। अगर 6 से 12 साल के बच्चे हैं तो उन्हें कितना लेना है, 1 चम्मच यानी 5 ml, दिन में 3 बार, 3 टाइम्स अ डे। और 12 साल से ऊपर के बच्चे हैं यानी टीनेजर्स हैं तो उन्हें कितना लेना है, 2 चम्मच यानी 10 ml, दिन में 3 बार। और इसके साथ थोड़ा सा गर्म पानी भी लेना है विद हाफ कप ऑफ ल्यूकवार्म वाटर, यानी इसके साथ यानी आधा कप पानी में, गुनगुने पानी में ये डॉक्टर जुनेजा कफ राहत मिला दीजिए। अगर 12 साल के बच्चे हैं, बूढ़े हैं, जवान हैं तो उन्हें 2 चम्मच लेना है, ठीक है। और उस आधा कप पानी में, गुनगुने पानी में मिलाकर फिर पी लेना है। तो अगर आपको मेरा ये प्रोडक्ट अच्छा लगा है, डॉक्टर कफ राहत जो आयुर्वेदिक है, प्योरली आयुर्वेदिक औषधि है जो आपको गले को आराम पहुंचाएगी, तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें। थैंक यू फ्रेंड्स।